आज का दिन बाय गॉड बहुत ज्यादा हेक्टिक था। हमारी छम्मक छल्लो को नहाना जो था। अरे लेकिन ये क्या, ये कार्टून तो यहाँ बैठ के कबूतर और बत्तख देख रही है। मिट्टी के ढेर में खेल खेल के कचरा बन गई है एकदम। इसको अच्छे से रगड़ रगड़ के धो धो के नहलाया, और जब सुखाने का बारी आया तब मैडम 9 2 11 मछली के जैसा फुदकने के बाद अभी पकड़ में आई है कार्टून। मंजुलिका का रूप तो देखो, कैसे निखर के आया है नहाने के बाद। सुबह शुरू किया था इसका सेवा, और खत्म होते होते शाम हो गया। क्या करूं, ये कार्टून पकड़ में ही तो नहीं आती है। आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में।